वैसे दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप होंडा एक्टिवा का हॉर्न ठीक कैसे कर सकते हैं। अब मैं आपको हॉर्न बजा के दिखाता हूँ कि मेरा हॉर्न ख़राब हुआ पड़ा है। ये देखिए, अब मैं हॉर्न बजा रहा हूँ। आप देख सकते हैं टक टक की ही आवाज़ आ रही है। मेरा हॉर्न जब मैं स्कूटी ला रहा था, जब मैं घर के अंदर लेके आया तो मेरा हॉर्न ख़राब हो गया था। तो हॉर्न के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं ख़राब होने के, कि जैसे कई बार जो क्लिप्स होते हैं, करंट क्लिप्स, कई बार वो लूज़ हो जाते हैं। और जैसे कई बार हम ऊबड़ खाबड़ वाली जगह पे जाते हैं तो वो कई बार एक एडजस्टमेंट स्क्रू होता है, वो हिल जाता है तो उसकी वॉल्यूम ख़राब हो जाती है। तो आज मैं आपको वही बताऊंगा कि क्या ख़राब है क्या नहीं। तो पहले आपको चार स्क्रू खोलने होंगे। एक स्क्रू यहाँ पे होगा, एक स्क्रू यहाँ पे होगा, एक स्क्रू आपका यहाँ पे होगा, एक स्क्रू आपका यहाँ पे होगा। तो मैंने आपके लिए पहले ही स्क्रू खोल के रखे थे कि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए। तो आपको इसको पकड़ के साइड में रख देना है। मैंने रख दिया। Open the front clips from the horn and you have to open the bolt, this bolt with the 10 number key. Almost all the horns are of 10 number bolt. मैंने अब हॉर्न का बोल्ट बड़े आसानी से खोल दिया है। अब यहाँ हाथ से खोल लीजिए। कई बार ऐसा होता है कि कभी ये बोल्ट नीचे गिर जाता है। आप देख सकते हैं ये वाला बोल्ट बाहर निकल चुका है, हॉर्न भी बाहर निकल गया है। तो अब आपको हॉर्न को साइड में ही रखना होगा। अब ये होंडा एक्टिवा का जर्मन हॉर्न है जो कंपनी के साथ ही लगा आया था। अब यहाँ पे ये वाला है। अब कई बार ये होता है कि ये कई बार ढीला हो जाता है, तो अब आपको एडजस्ट करना होगा। यहाँ तो ज़्यादा टाइट भी होना चाहिए, ना ज़्यादा ढीला। तो मैं इसको मीडियम में ही रखूँगा। मैंने स्क्रू को थोड़ा टाइट कर दिया है। अब आपको इस हॉर्न को चला के देखना है। अब आपको हॉर्न को पे लगाना है, जो सी वायर इसके कंपनी के साथ लगी गई थी, जो भी आपने उतारी थी। आप देख सकते हैं मैंने इसकी वायर वापस लगा दी हैं। ये देखिए, अब आपको हॉर्न को दोबारा बजा कर देखना है।